एक तोता का बच्चा रहता है। वह खेत में बहुत मेहनत करता है। तोते के बच्चे के पास कॉल आता है, तुम्हारी माँ की तबीयत बहुत खराब है। तोता यह सुनकर उसकी माँ के पास जाता है और देखते हैं उसकी माँ की तबीयत खराब है। और फिर वह साइकिल लेकर शहर की ओर डॉक्टर के पास चला जाता है। डॉक्टर ने दवा देता है और तोता दवा लेकर आता है। तभी रास्ते में कौवे मिल जाते हैं और उसे वहीं पर रोक लेते हैं और उसकी मारपीट कर उसकी दवा छीन लेते हैं। तोता फिर घर आता है। फिर लेट हो जाने की वजह से उसकी माँ मर जाती है। ये सब देखकर तोता दुखी हो जाता है और दिन रात पढ़ते लगता है। और कुछ दिनों में तोता का सिलेक्शन पुलिस में हो जाता है। फिर तोता का बच्चा उन्नी कौवा को हथकड़ी बनाकर जेल में बंद कर देता है। यह क्या आपने अभी इस तोते के बच्चे लिए लाइक नहीं किया?